कोई मादरचोद बहन कलंडी होगा जिसको ये गाना नहीं सुनाई दे रहा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अरे इसे तो मैंने अपनी रिंगटोन में लगा रखा है। गाने की तीसरी लाइन दिल पे लग गई भाई। ये सॉन्ग तो मेरा फेवरेट है भाई। भाई यार वॉल्यूम फुल था यार। भाई यार ये गाना सीधा दिल पर लगा। हैंड टचिंग सॉन्ग। और लाइक फॉलो कर दो यार प्लीज।